बुशरा अली विद इजी इंग्लिश और आज हम सीखने जा रहे हैं अल्फाबेट लेटर क्यू। क्यू अल्फाबेट लेटर क्यू कैपिटल फॉर्म में लिखने के लिए हम फर्स्ट 3 लाइन्स में एक सर्कल बनाएंगे और फिर सेंटर की 2 लाइन्स में एक और सेंटर की फिर 2 लाइनों में एक तिरछी लाइन लगा देंगे। इस तरह से बना हमारा अल्फाबेट लेटर क्यू कैपिटल फॉर्म में। स्मॉल लेटर्स में क्यू लिखने के लिए सेंटर की 2 लाइनों में हम एक सर्कल बनाएंगे और फिर यहाँ नीचे 3 लाइनों में एक स्ट्रेट लाइन लगाएंगे और फिर उसे तिरछे अंदाज में ऊपर उठा देंगे। इस तरह से हम स्मॉल लेटर क्यू लिख सकते हैं। क्यू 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 साउंड करता है ख्वा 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 क्वीन ख्वा क्विल। अब याद रखिए कि अल्फाबेट लेटर क्यू इंग्लिश में एक ऐसा लेटर है जो अपने फ्रेंड यू के साथ आता है। क्यू हमेशा यू के साथ इस्तेमाल होता है। देखिए क्वीन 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 क्विल क्विल। मजीद कुछ वर्ड्स देखते हैं। क्विल्ट क्विल्ट क्विक क्विक क्वेश्चन क्वेश्चन। इन तमाम वर्ड्स में हम देख रहे हैं अल्फाबेट लेटर क्यू के साथ यू का इस्तेमाल ज़रूर हो रहा है। इंग्लिश लैंग्वेज में आपको कोई भी वर्ड ऐसा नहीं मिलेगा जहां पर क्यू के साथ यू का इस्तेमाल ना हो। सो फ्रेंड्स, आप भी बार बार क्यू लिखने की प्रैक्टिस करें और क्यू की प्रॉपर साउंड ख्वा बोलने की प्रैक्टिस करें। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज़।